प्रकृतिर कोଳରେ भारतर अपरूप सौंदर्य बरफावृत पर्वतमाला ठारू आरंभ करी ब्लू फ्लैग बेलाभूमि पर्यंत सबुकिछि पाइबे भारत भूखंडरे। एठारे आमे शांत परिवेश रे अशांत ज्वालामुखी अहरह प्रज्वलित हेउछि। आमे कहूछु अंडमान एवं निकोबर द्वीपपुंजर अंश बेरन द्वीपरे अवस्थित दक्षिण एशियार एकमात्र सक्रिय आग्नेयगिरिर कथा। अंडमान एवं निकोबर द्वीपपुंजर राजधानी पोर्ट ब्लेयर ठारू प्राय 140 किलोमीटर दूर में बेरन द्वीप अवस्थित। एही द्वीपटी भारतीय एवं बर्मीज टेक्टोनिक प्लेटर सीमारे अवस्थित। प्राय 3 वर्ग किलोमीटर व्यापी बेरन द्वीप मुख्यतः ज्वालामुखी कोण और पाउंशरे आच्छादित। 1978 मसीह प्रथम ज्वालामुखी विस्फोरण घटी सेबेठारू किछि वर्ष क्रम सक्रियता देखा मिलता। 1991, 2005, 2017 एवं 2022 मसीह छोट छोट विस्फोरण रेकर्ड करा जाइछि। वर्तमान ज्वालामुखीर ढाल उपरे छेली, मूषा एवं किछि प्रजातिर कपत देखा मिले। कहा जाए जे छेलीगुड़िक बंगोपसागर एक जहाज दुर्घटना माध्यम आसीथिले एवं द्वीपरे थिबा मधुर जल झरणा जोगु बंची रहिछन्ति। जदिओ बेरन द्वीप सक्रिय रहिछि, भारत में अन्य कौनसी सक्रिय ज्वालामुखी नहीं। किछि स्थान में सुप्त किंवा विलुप्त ज्वालामुखी अच्छी, किंतु सेमानक मध्यरु कौनसीटी बेरन द्वीप परि सक्रिय नहीं। एही द्वीपटी संपूर्ण जनबसतिहीन, तथापि अंडमान एवं निकोबर प्रशासन एहा उपरे कड़ा नजर रखे। एही स्थान केवल एक पर्यटन आकर्षण नुहे, बरं वैज्ञानिक गवेषणा पई एक गुरुत्वपूर्ण स्थान। एक टेक्टोनिक प्लेट सीमारे अवस्थित यह द्वीप ज्वालामुखी गठन, टेक्टोनिक कार्यकलाप एवं द्वीप विवर्तन विषय में मूल्यवान सूचना प्रदान करे। तेबे प्रत्येक उद्गीरण वैज्ञानिक मानकु एही अंचल में सक्रिय ज्वालामुखी को भल भाव में बुझिबारे साहाय्य करिबा पई तथ्य प्रदान करे। ब्यूरो रिपोर्ट प्रमेय.com।